ये गाय बॉर्डर पर घूम रही थी और वही बॉर्डर पर आर्मी का नौजवान अपना कैंप लगाकर सो रहा था। तभी कुछ आतंकवादी आर्मी के नौजवान को चारों ओर से घेर लेते हैं। ये सब गाय देखकर भागती है और आर्मी नौजवान के पास खड़ी हो जाती है। आतंकवादी गोली चलाते हैं, गोली गाय को लग जाती है। गाय वहीं पर शहीद। गोली की आवाज सुनकर आर्मी का जवान उठ जाता है और आतंकवादियों को एक एक करके गोली से मारकर छलनी कर देता है। यह क्या, आपने इस शहीद गाय के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?